हे गाइस, अगर आप भी बिना कॉपीराइट के फोटो, वीडियो और साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इन वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी कॉपीराइट के। तो पहला है pixabay.com। यहाँ से आप फोटो और वीडियो फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी कॉपीराइट के। और सेकंड है vg.com। यहाँ से आप प्रीमियम फ़ोटो और वीडियो फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी कॉपीराइट के। और थर्ड वेबसाइट है freesound.org। यहाँ से आप साउंड इफेक्ट और अपने वीडियो के लिए बैकग्राउंड म्यूजिक फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली आपको करना क्या है कि साइट पे चले जाना है और आपको क्रिएटिव कॉमन्स पे क्लिक करना है और जो भी आपको साउंड चाहिए तो आप सर्च करके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सो गो एंड चेक आउट। और अगर वीडियो आपको पसंद आया तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।